ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. جزاك الله. اب اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں صفیر خان تنولی کو, وہ سٹیج پر تشریف لائیں. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. در پہ بلاؤ, در پہ بلاؤ مکی مدنی, بگڑی بناؤ مکی مدنی. در پہ بلاؤ, در پہ بلاؤ مکی مدنی, بگڑی بناؤ مکی مدنی. آقا ہم ہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے, آقا ہم ہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے, ہم کو بچاؤ, ہم کو بچاؤ یا رسول اللہ, بگڑی بناؤ یا رسول اللہ. در پہ بلاؤ, در پہ بلاؤ مکی مدنی, بگڑی بناؤ مکی مدنی. آقا دید تیری ہو عید میری, آقا دید تیری ہو دید میری, دید کراؤ, دید کراؤ یا رسول اللہ, بگڑی بناؤ یا رسول اللہ. در پہ بلاؤ, در پہ بلاؤ مکی مدنی, بگڑی بناؤ مکی مدنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جزاک اللہ جی. میں اعلان شربان کی طرف سے اپنے معزز مہمانان گرامی جناب الحاج قلندر خان لودھی صاحب, ممبر صوبائی اسمبلی کے پی کے, جناب علی خان جدون صاحب ایم این اے, ہم ابھی بھی ان کو ایم این اے ہی اپنا سمجھتے ہیں, اور جناب جو ہمارے مہمان بھائی یہاں پر تشریف فرمائیں, بالخصوص پنڈکرگو خان سے, کٹھیالہ سے, جرل سے, چمٹی سے, جتنے بھی گردنوا سے یہاں پر تشریف لائے ہیں, ہم سب ان کا
دل کی اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور مزید میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں ملک عبدالحق چیئرمین ولیج کونسل شہروان کو کہ وہ سٹیج پر آئیں اور اپنی طرف سے شکریہ ادا کریں۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، فما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز مہمانان گرامی، جناب علی خان جدون صاحب، ایم این اے الحاج قلندر خان لودھی صاحب، ایم پی اے اور دیگر سیاسی سماجی شخصیات، اور بالخصوص ملک جنید صاحب، ان کے ساتھ جتنے بھی ہمارے اس علاقہ سے آئے ہوئے معززین، سیاسی شخصیات، ادبی، علمی اور جتنے بھی عوام الناس کے لوگ یہاں پر جرل سے، کوٹھیالہ سے، پینڈ کرگو سے، چمٹی سے، دیگر مضافات سے اپنا ٹائم نکال کر یہاں پر آئے ہیں، دل کی اتھا گرہیوں سے شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور بے حد مشکور بھی ہیں ان کے، اور ان کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ انہوں نے آ کر اس رونق اس پر اس محفل کو رونق بخشی۔ اور اس کے علاوہ جناب، جن حالات میں اس کالج کا سنگ بنیاد رکھا گیا وہ کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں ہے، نہ موافق حالات اور مخالفتوں کے جکھڑ، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کرم کیا کہ آج یہ کالج کی بلڈنگ الحاج قلندر خان لودھی صاحب کی خصوصی دلچسپی کے تحت، ہماری ٹیم کی خصوصی دلچسپی کے تحت آج یہ مرد وجود میں آئی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ہماری عوام الناس کے آنے والے تمام طالبات کو مستفید فرمائے، اور اس میں جن جن لوگوں کا تعاون تھا، کنٹریبیوشن تھا، اس کو کوئی بھی بھول نہیں سکتا ہے۔ حالانکہ اس وقت تعاون کی بات کی جائے تو وہ شاعر ہے، کہتا ہے کہ ہوا خلاف تھی لیکن چراغ خوب جلا، خدا بھی اپنے ہونے کے کیا کیا ثبوت دیتا ہے۔ تو یہی ثبوت ہے اس میں، بالخصوص گرداور عبدالرؤف صاحب جو اس دنیا فانی سے چل بسے ہیں، ان کے درجات کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ ان کا بہت بڑا تعاون تھا اس میں، جنہوں نے اپنی ذاتی دلچسپی، انتہائی انتھک محنت کے ساتھ ٹیم کے سب بننے کے بعد اس کی بنیادوں میں اپنا زور، پورا زور لگا کر اس کی بنیادوں میں اپنا پورا پورا تعاون، اور اس کے ساتھ ساتھ یقین دانی بھی کرائی کہ یہ انشاءاللہ لذیذ ہوگا۔ یہاں پر بہت سارے معاملات میں انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کی اخروی زندگی میں اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنی رحمت کا سایہ فرمائے، اور باقی جس جس نے بھی جہاں پر تعاون کیا ہے ابھی تک ہو رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میری فرد واحد کی آواز نہیں ہے، یہ پورے مجمع کی آواز ہے، بالخصوص لودھی صاحب آپ سے ایک ذاتی دلچسپی، ذاتی ریکویسٹ ہے کہ اتنی خوبصورت بلڈنگ، اس کا جو ثمر ہے وہ صدیوں تک رہے گا انشاءاللہ عزیز، مگر لودھی صاحب یہ مناسب اسی لیے ہوگا، اسی طرح ہوگا کہ اس میں یہ جو ٹیچر کا فقدان ہے ہمارے سارے کالجوں میں، سکولوں میں، برائے مہربانی اپنی ذاتی دلچسپی کے ساتھ اس کو پورا کیا جائے تاکہ ہم لوگ مستفید ہو سکیں۔ سر بہت شکریہ، السلام علیکم۔ میڈیا کے بھائی ہمارے جو ہیں ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ یہاں پر تشریف لائے، اس پروگرام کی آپ نے کوریج کی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تو میں دعوت دیتا ہوں، دو چار منٹ کے لیے آئیں، بات کریں اپنی، اور جس طرح ملک صاحب نے کی ہے تو میں انشاءاللہ چاہوں گا کہ جو ہمارے آنے والے مقرر ہیں جناب ابیب الرحمان خان تنولی صاحب، ان سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی آ کر اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم جناب علی خان جدون، ایم این اے صاحب، الحاج قلندر خان لودھی صاحب، دیگر مہمان، چاہے جس جگہ سے بھی ان کا تعلق ہے، دور دراز سے آئے ہوئے ہیں، ان سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ قلندر خان لودھی صاحب
کا نہایت ہی مشکور و ممنون ہوں کہ انہوں نے نہایت سیاسی چپکلش کے باوجود یہ ایک بولڈ فیصلہ لے کر شیروان کے مقام پر گرلز ڈگری کالج کا اجرا کر کے ہم لوگوں پہ ایک عظیم احسان فرمایا ہے. ہم اس احسان کو کبھی بھی فراموش نہیں کریں گے اور دعا گو رہیں گے کہ اللہ پاک ان کی عزتوں صلاحیتوں میں مزید اضافہ فرمائے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری اسپتال جو عرصہ دراز سے ایک کھنڈر نما نمونہ تھی, خدا بخشش فرمائے, ایوب خان تنوری صاحب نے اس کو تعمیر کرایا, اس کے بعد کسی نے توجہ نہیں دی. انسان تو کیا, مال مویشی بھی وہاں پہ باندھنے کے لیے جگہ موزون نہ تھی. علاج معالجہ ایک بنیاد, جہاں تک تعلیم ہے اس کے ساتھ یہ بھی انسان کے لیے نہایت ہی ضروری ہے, مگر اس کی بلڈنگ جو موجودہ صورت حال میں بھارت سے وجود میں آئی ہے اس کا سہرا بھی جناب الحاج قلندر خان لودھی صاحب کو جاتا ہے. میں اس کے لیے بھی نہایت ہی مشکور و ممنون ہوں. مسائل کا جہاں تک ذکر ہے, اگر ان پہ توجہ دی جائے تو مزید بھی گوناگون مسائل ہیں, مصائب ہیں, مگر یہ جو ہمارے دو مسئلے حل ہوئے ہیں یہ نہایت دیرینہ بھی تھے, پیچیدہ بھی تھے اور وقت کی ضرورت بھی تھی. اس کے ساتھ میں یہ گزارش بھی آج کے اس پلیٹ فارم سے ضروری سمجھتا ہوں کہ ہمارا گورنمنٹ گرلز ہائی سکول شیروان کے مقام پہ جو ہے وہاں پہ ان سردیوں میں اور گرمیوں میں ایک دو کلاسز بائے برامدہ میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتی ہیں. ان کے لیے بیٹھنے کے لیے کوئی کمرہ نہیں ہے. اب بھی کوئی ایک کلاس لیب میں ہے, کوئی ہال میں ہے, کوئی کس طرح ہے, اس کے لیے بھی اگر وقت ساتھ دے تو مہربانی فرما دیں تو نہایت ہی موضوع ہوگا. گفتگو تو میں نے کافی کرنی تھی مگر موقع مال کے مطابق کچھ اس میں ذاتی عنصر آ جاتے ہیں, زیادہ مناسب نہیں سمجھتا. البتہ اتنا گوش و گزار کروں گا کہ یہ کالج جہاں پہ بنا ہے اس کی بلڈنگ کا کچھ حصہ شیروان اور کچھ حصہ کھلورا میں ہے. آنے والے وقت کی ضروریات کا تعین کرتے ہوئے ان چیزوں کو بھی مد نظر رکھا جائے. والسلام. السلام علیکم. شکریہ سر. شکریہ جناب. ایک دو منٹ میں بھی آپ کے لوں گا, چونکہ یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ آپ کے سامنے انشاءاللہ تکمیل کے آخری مراحل میں ہے, بلکہ مکمل ہو چکا ہے. اسی طرح ایک بہت بڑا پروجیکٹ نیچے اسپتال کا ہے. اس میں یہ جتنے بھی سٹیج پر آپ کو یہ بیٹھے ہوئے حضرات نظر آ رہے ہیں, بالخصوص ملک جنید صاحب, علی ادر صاحب, آجی صاحب اور جتنے بھی لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے, جدوجہد کی ہے
چونکہ علاقہ تناول ایک عرصہ دراز سے خاص کر تعلیمی لحاظ سے بہت پیچھے تھا، اور بالخصوص بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے، تو یہ بچیوں کی تعلیم کا ایک سب سے اہم ادارہ ہے. انشاءاللہ ہماری بچیاں اب ایبٹآباد نہیں جائیں گی بلکہ یہیں پہ وہ تعلیم حاصل کریں گی، اور یہ پورے لوڑ تناول کے لیے کی بچیوں کے لیے ہے. اور اس میں جتنے لوگوں نے بھی بالخصوص یہ جو اراضی کی بات ابھی ایس ایچ او صاحب نے کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے یہ 54 کنال اراضی پر مشتمل ہے. یہ پوری اس کی چار دیواری باؤنڈری وال جو ہے، اس کے اندر اندر جو زمین ہے وہ تقریباً 54 کنال ہے، اور یہ شروان خورد کا شملات دہ کا نمبر ہے، مختلف نمبر ہیں، ان میں سے یہ کالج کے لیے ڈونیٹ کی گئی ہے، فری آف کاسٹ دی گئی ہے. تو اس کے لیے ان لوگوں کا بے حد شکریہ جنہوں نے زمین دی، ان لوگوں کا بے حد شکریہ جنہوں نے یہ پروجیکٹ شروع کیا، ان لوگوں کا بے حد شکریہ جنہوں نے اس کے لیے سٹینڈ لیا، دن رات محنت کی، پشاور تک دوڑ دھوپ کی. آپ سب حضرات کا بھی بہت شکریہ کہ آپ آج یہاں پر تشریف لائے اور آپ نے اپنی آنکھوں سے اس کو تکمیل ہوتے دیکھا ہے. آج انشاءاللہ اس کا افتتاح ہو رہا ہے، اور جناب الحاج قلندر خان لودھی صاحب، جناب ایم این اے علی خان جدون صاحب، آج انشاءاللہ اس کا افتتاح کر دیا گیا ہے، اور ان قریب انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ یہ جلد از جلد فنکشنل ہو، تاکہ ہماری بچیاں بجائے ابتباد کے اسی تعلیمی ادارے میں اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں. آپ کا بہت شکریہ. تو میں دعوت دیتا ہوں ہمارے ایک جاندار شخصیت ہیں جناب ملک اظہر خان چمٹی سے، ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جتنے بھی مہمان آئے دین جڑے کٹھیالے تو پنڈ کرگو خان تو ایبٹآباد تو جتنے بھی ماڑے مہمان آئے دین اس یونین کونسل شیروان بے ان میں خوش آمدید آختا، اور نال السلام علیکم. کالج دی گل لگی دی ہے، پروجیکٹاں دی گل لگی دی ہے، اجی صاحب نے پروجیکٹاں گڑنا شروع ہو جلو تے دیہڑ پوری گزر جو سی، مگر وہ اے آن پروجیکٹ گڑنا دا ٹائم نہیں، یہ آن ووٹ گڑنا دا ٹائم آ گیا ہے. ہوں پتہ لگ سی کہ حاجی صاحب کو تساں لوکاں کیا جی انہاں پروجیکٹ دیتے ہیں، ایاں تو سنگ چاہی دے کہ ایاں بکسے ہوندے بھرے دے جلن، تے حاجی صاحب نا اے سمجھ کنو کہ الیکشن مہم دا آغاز کیتے، اور الیکشن مہم دا آغاز یونین کونسل شیروان تو ہے، اور شیروان دا سب تو پہلا کام یونین کونسل چمٹی بیج کڑیاں دا کالج جڑا 1947 تو رہا کہن کے سارے لوگ وعدے کردے رہے ہیں، وعدے کردے رہے ہیں کڑیاں دا ہائی سکول نہیں دیتا، وہ حاجی صاحب دیتے. میں تو سارا بھراواں گا یہ درخواست کرسا کہ تھی سارے برا آج چاہ کے اس گلا دا عہد کرو کہ اسی آئندہ آنے والے وقت بھی حاجی صاحب نال ہاں، جڑے لوگ حاجی صاحب نال ہو سارے آج چاہ کے اتنا عہد کرو اس گلا دا. السلام علیکم. اب میں بلا تاخیر جناب حاجی شوکت خان صاحب جن کا تعلق کٹھیالہ سے ہے ان کو دعوت دوں گا کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنا ہے شہین تری پرواز سے جلتا ہے زمانہ، سنا ہے شہین تیری پرواز سے جلتا ہے زمانہ، تو اسے اور بھی بازو کی ہوا دے. فخر تناول جناب الحاج قلندر خان لودھی صاحب، ایم این اے جناب علی خان جدون صاحب، تحصیل میئر لوہر تناول جناب ملک جنید صاحب، تمام معزز مہمانوں کو میری طرف سے سلام. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اس بات سے یہ پروجیکٹ شیروان کے مقام پر بنا ہے. مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ لوہر تناول کے اندر بنا ہے، میں لوہر تناول کا حامی ہوں اور میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. الحاج قلندر خان لودھی صاحب، ایم این اے علی خان جدون صاحب،
मलक जुनैद साहब का इंतहा मशहूर हूँ कि जिन्होंने ला और तनावल के अंदर ये इतने बड़े प्रोजेक्ट पाया तकमील तक पहुंचाए। मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ और आप लोगों से यह रिक्वेस्ट करता हूँ कि इतने बड़े प्रोजेक्ट जरा बिल्डिंग की तरफ नजर दौड़ाएं तो पता चलता है ये किसी का कारनामा है। कौन कहता है कि लोधी साहब काम नहीं करते? उन लोगों को आंख खोल के देखना चाहिए इस प्रोजेक्ट की तरफ कि लोधी साहब और अली खान जदून साहब की अनथक मेहनतों से ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हुए हैं। मकामी आबादी जिन लोगों ने तावन किया है उन्होंने भी अपने इलाके पे एहसान किया है और यहाँ पे तंबूरी तनावल की बच्चियां पड़ेंगी, शेरवान नहीं पूरे तनावल की, वो पेंडकरगू से हो, वो कुठियाला से हो, वो जरल से हो, वो मुफीद होगी। और हमें ये एजाज की बात है कि ये प्रोजेक्ट तनावल के अंदर बने हैं, इसमें कोई शक नहीं और किसी को कोई इतराज नहीं कि जरल के अंदर नहीं बना या कुठियाला के अंदर नहीं बना या पेंडकरगू के अंदर नहीं बना। हम लोअर तनावल के हामी हैं, ये लोअर तनावल में बने हैं। हम लोअर तनावल के अवाम आला कलंदर खान लोधी साहब का भरपूर शुक्रिया अदा करते हैं इस बात पे कि इतने बड़े प्रोजेक्ट शरवान के मकाम पे इन्होंने मुकम्मल किए हैं। शुक्रिया जी, मेहरबानी। शुक्रिया सर। असल में अभी देखें, अभी बहुत सारे काम, कुछ काम तो जारी हैं, कुछ तकमील के आखिरी मराइल में हैं। मिसाल के तौर पर अभी इंशाल्लाह एक बड़ा प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है तहसील बिल्डिंग का, वो तकरीबन 44 करोड़ का एक मंसूबा है। इसी तरह रोड का एक बड़ा मंसूबा है, 112 का एक बड़ा मंसूबा है। ये इंशाल्लाह अनगोइंग प्रोजेक्ट हैं, ये चल रहे हैं इंशाल्लाह। तो मैं इनकी असल में थोड़ा एक तंजीमी हवाले से एक बच्ची हैं वो जरा अपनी तकरीर करना चाहती हैं, अपने ख्याल का इजहार करना चाहती हैं। इरम यासर जो नायब सदर हैं वोमेन विंग की, मैं उनको दावत देता हूं कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया कि मुझे यहाँ मदू किया गया। मैं मलिक जुनेद साहब का बहुत शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने भी मुझे यहाँ अपने इलाके में दावत दी और बोलने का मौका दिया। मैं आप सबको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि हमारे जो MPA कलंदर लोधी साहब हैं और MNA जो अली खान साहब हैं, इनके तवसुत से आप लोगों को ये दो जो सहूलतें, कॉलेज और अस्पताल की आपके अपने गाँव में आप लोगों को आपके डोर स्टेप पे जो मिली हैं, ये इन्हीं की मरहूने मिन्नत है। और मेरा भी ताल्लुक इन्हीं के पार्टी PTI के साथ है। मैं अपने आप को भी बहुत खुशकिस्मत समझती हूँ कि मैं इस प्लेटफॉर्म से वाबस्ता हूँ। और हम लोगों ने जिस तरह से खान साहब का अज़म है, जो उनका एक विजन है, उसके साथ हम लोग चल रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो खान साहब ने वादे किए थे वो पूरा करने की पूरी पूरी वो कोशिश कर रहे हैं। 9 साल से KP में इनकी गवर्नमेंट है और आप देख रहे हैं कि जितने इन 9 सालों में तरक्याती काम हुए हैं, जिसकी मिसाल ये आपके अपने इलाके में अस्पताल और कॉलेज की सूरत में, और इसी तरह जो लड़कियों का मिडिल स्कूल है 1947 के बाद अब जाकर वो हाई में कन्वर्ट हुआ है। तो ये भी सारी क्रेडिट जो है हमारे कलंदर खान लोधी साहब को जाती है। और ये इलाका इस कदर खूबसूरत है कि इसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। और आप लोग खुशनसीब लोग हो कि इस इलाके में आप लोग मकीन हैं। और मुझे इस इलाके को देख के हमेशा एबर्ट जेम्स याद आ जाते हैं कि उन्होंने अपनी जो रिहाइश गाह यहाँ रखी थी, शायद इसके हुसन से मुतासिर होकर उन्होंने रखी थी। तो ये आप लोगों की खुशकिस्मती है कि एक तो आप जो इस खूबसूरत और हसीन तरीन इलाके से ताल्लुक रखते हैं, और दूसरी आपने अपने लिए जो कयादत चुनी है, कलंदर खान साहब, मलिक जुनेद तनोली साहब और MNA हमारे जो अली खान जदून साहब हैं, कि इनकी कयादत को आपने अपने लिए चुना है। तो आप लोगों ने तरक्की की राह में अपना कदम जमा लिया है। और मैं उम्मीद रखती हूं कि आइंदा भी आप लोग इस प्लेटफॉर्म के साथ जुड़े रहेंगे और इसी तरह तरक्की को अपने लिए आप लोग क्या कहते हैं, फर्ज कर लेंगे अपने ऊपर। तो इंशाल्लाह मेरी आप लोगों से यही तवक्को है और यही मैं कहना चाह रही थी। बहुत शुक्रिया कि मुझे आप लोगों ने यहाँ पर बुलाया और अपनी इस खुशी में अपने साथ शामिल किया। थैंक यू सो मच। जूसी जरल से मैं जगार तनोली को दावत देता हूँ कि वो एक दो मिनट के लिए अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं।
अरफात भाई आ जाएं स्टेज पर। नहमदाउन सल्लल्लाहु अला रसूलिल करीम अम्माबाद हाउस बिल्लाह मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। नहायत ही काबिल एहतराम एम पी ए अलहाज कलंदर खान लोधी साहब, तहसील लोर तनावल मेयर जुनैद अहमद तनोली साहब, एम एन ए अली खान जदून साहब, सदर पाकिस्तान तरीक इंसाफ अली हैदर खान तनोली साहब, मेरे पंडाल पर बैठे हुए मेरे बुजुर्ग दोस्त भरा, मेरी तरफों सारे खुश आमदेद अस्सलामु अलैकुम। मेरे को पहले जानसरे बुजुर्गान ने गलां कर सटी और शौकत साहब ने बड़ा अच्छा ब्रीफ की है कि लोअर तनावल असन की तहसील पाकिस्तान की सब तो छोटी तहसील है और असि खुशकिस्मत लोग हाँ कि जिड़ी साढ़े चार यूनियन कौंसल के वजूद बच्च आई है और असा एक गुलदस्ता बन के इस पर मकीम हाँ। मैं अलहाज कलंदर खान लोधी साहब का इंतहाई मशहूर हाँ कि उन्होंने इतनी खूबसूरत बिल्डिंग असन के तनावल पर दी है, हस्पताल दिते है डी टाइप। जदों भी कोई चीज बनती है तो वह हैडक्वाटर तो ही शुरू होती है। शरवान लोअर तनावल का हैडक्वाटर है, उस आसे कुर्बानियां देनिया पैनियां, मेहनत करनिया पैनियां। मैं समझदा चवन कनाल का रकबा असें दी पूरी लोअर तनावल बेच अगर इन्होंने दिते तो इन्होंने कुर्बानी दी है और कुर्बानी अपनी आने वाली नस्लों से दी है जिस विच मैं और तुसा भी शामिल हाँ। और इस तरह दी कुर्बानियां असी देसा तो फिर जुल के असी तरक्की कर सा। लोधी साहब जमीन एबटाबादो कलंदराबादो नहीं आण के दे सकते, अली खान साहब एबटाबादो नहीं आण के दे सकते। फंड देना इन्हां दी जिम्मेदारी, काम कराना इन्हां दी जिम्मेदारी, जमीना देना साड़ी जिम्मेवारी, रोडा देना से पैसे ए दे सुन जगह असी देसा तो जल के तरक्की हो सी। मेरे बुजुर्गो मेरे भराओ, गलां करनिया आसान होनी, काम करने प्रैक्टिकल मुश्किल होने, तनकीद करनी आसान होती है, उसकी असलाह करनी मुश्किल होती है। मैं टाइम ज्यादा ना कहता, मेरे मुकर्ररीन बैठे दे इन्नी अल्फाज नाल तुसा को इजाजत किनसा ते नाल दरख्वास्त करसा कि सियासी चवलिशां खत्म करके फंड जिस तरह भी होवे पहले अपना तरक्याती काम करो, वोट मैरिट तक दियो जेड़ा तुसा चंगा लगे, जिसने काम किते दा होवे, जिसने इलाकिया से कुर्बानी दी दी होवे, जेड़ा तुसा दी तरक्की दा आमी होवे, वोट उसा दियो ना के प्रोपगंडियां दियो। इंशाअल्लाह ताला देर आसी दरुस्त आसी फिर आसी इंशाअल्लाह ताला। अमान है, यकीन है, उम्मीद है, ईमान उते हर चीज कायल होंदी है, कामल होंदी है। फंडा ना थोड़ा जा फुकदान जरूर है लेकिन एक खत्म हो सी और आसी इंशाअल्लाह ताला। शुक्रिया। ये थे जी अरफात उनोली जिनका ताल्लक यूनियन कौंसल जरल के गांव कोटनाली से है। तो बहुत अच्छे अंदाज से इन्होंने अपना मौकफ पेश किया है। तो अभी मैं दावत देता हूँ, हमारे एक नौजवान है इमरान टाइगर के कैप्टन है हजारा रीजन के, जनाब मोहसिन खान खैल साहब, तो आप जरा स्टेज पे तशरीफ लाएं जी, जरा अपना ख्यालात का इजहार फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहू सल्ली अला रसूलिल करीम। इकबाल साहब के शेर के साथ आगाज करूंगा कि क्यों ज़ेहकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्र फरदा न करूं, मैवे गमे दोश रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हमा तन गोश रहूं, हम नवा में भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं। जनाब मुहज़्ज़ज़ मेंबर नेशनल असम्बली अली खान जदून साहब, अलहाज कलंदर खान लोधी साहब और मलिक जुनेद तनोली साहब और तमाम मुअज़्ज़ज़ीन इलाका, आपका शुक्रिया कि इतना खूबसूरत प्रोग्राम जो है आप लोगों ने अरेंज किया और अपने कायदीन को बुलाया। मुख्तसर वक्त है लेकिन यह है कि आप लोगों के लिए और मेरे लिए एक फ़ख्र की बात है कि जो नुमाइंदे हमने असम्बली में भेजे थे, पूरे पाकिस्तान में हम सुनते हैं और सोशल मीडिया आप सारे लोग इस्तेमाल करते हैं कि लोटा लोटा की आवाज़ें आती हैं, लेकिन जब हमारे इलाके का नाम आता है, अली खान जदून का नाम गूंजता है, तो इमरान खान भी फ़ख्र करता है कि ये वो नौजवान है जिसको करोड़ों की आफरें हुई कि अपना ज़मीर बेच दो।
लेकिन हमारा वो कायद है जिसको हमने वोटों के साथ चुन के असम्बली में भेजा और उन्होंने हमारा सर फख्र से बुलंद किया। आज पूरे पाकिस्तान में सबसे पहले जो टिकट्स की बात हुई तो इमरान खान साहब ने कहा कि वो मर्द मुजाहिद जो मेरे साथ डट के खड़े थे उनके टिकट पे तो कोई बात ही नहीं हो सकती। तो ये सारी बात सुन के हमारा जो है सीना और फख्र से जो है वो चौड़ा हो जाता है। सूबाई असम्बली के हमारे कायदीन, हमारे जिले सदर भी हैं अलहाज कलंदर खान लोधी साहब, ये जो बैकवर्ड एरिया था हमारा तनावल, तो इसमें इनके तरक्याती कामों की मिसाल नहीं मिलती। और आप लोग ऐसे भी खुश नसीब हैं कि हमारा तहसील नाजम भी पीटीआई से, हमारा मेंबर सूबाई असम्बली भी पीटीआई से और कौमी असम्बली के जो हैं मेंबर वो भी पीटीआई से। तो उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ताला इमरान खान के विजन के मुताबिक अगली दफ़ा भी इंशाल्लाह ताला आप हमारे इन नुमाइंदों को, ऐसे नुमाइंदों को कि जो इस्लामाबाद में आपका सर फख्र से बुलंद कर सकें, उनको आप नुमाइंदगी देंगे। थैंक यू वेरी मच जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जी। अभी हमारे दरमियान एक नहायती इल्मी शख्सियत मौजूद हैं, जीएमसी के कोऑर्डिनेटर हैं जनाब प्रिंसिपल साहब प्रोफेसर मुमताज साहब, गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज नंबर 1 के। तो मैं इनको दावा दूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे छोटे भाई अली खान जदून साहब एमएनए और मोहतरम मुकर्रम एमपीए अलहाज कलंदर खान लोधी साहब, मलक जुनेद साहब तहसील मेम्बरान और इलाका तनावल के मौजज़ीन, अस्सलामुअलैकुम। मैं आज तनावल के लोगों को दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं कि उनको कलंदर खान लोधी साहब और अली खान जदून साहब ने तालीम का ये ज़बरदस्त तोहफा पेश किया। और भी चीज़ें डेवलपमेंट में और नॉन डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स में होती हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि किसी कौम के साथ या उसकी नस्ल के साथ अगर कोई नेकी करनी हो तो तालीम का तोहफा जो है इससे बड़ी कोई नेकी नहीं हो सकती। और अलहाज कलंदर खान लोधी साहब जो हैं, मैं उनकी मेहमान नवाजी, उनकी रिस्पेक्ट और इलम दोस्ती की छोटी सी बात बताऊं कि आज हमारे डेलीगेशन में बहुत सारे लोग शामिल थे, मैं तो एक कॉलेज का प्रिंसिपल हूं, तो उन्होंने मुझे इज्जत देते हुए अपनी गाड़ी में फ्रंट सीट पे मुझे बिठाया और खुद पीछे बैठ गए। ये उनके इलम दोस्ती का सबूत है। और सारे रास्ते हमारी अगर कोई गुफ्तगू रही तो वो अपने जो कॉलेजेस हैं उसके बारे में मेरे साथ बात करते रहे। इनका कलंदराबाद में वहां पे गर्ल्स कॉलेज है, इस गर्ल्स कॉलेज के बारे में जो चीजें रहती हैं उसके बारे में बात की, बॉयज कॉलेज आपका है उसके बारे में बात की। मैं दो दिन पहले, चूंकि जेएमसी कोऑर्डिनेटर हूं, मेरे अंडर ये तमाम कॉलेजेस हैं, तो इन तमाम की डेफिशिएंसीज को देखना होता है। मैं दो दिन पहले यहां आया था अपनी टीम के साथ, तो मैंने आपके इलाके के इधर के जो मसाइल थे वो भी देखे, और यहां पे जो डेफिशिएंसी ऑफ द टीचर थी वो भी मैंने नोट की है। और इसकी इंप्रूवमेंट के लिए कलंदर खान लोधी साहब के साथ मेरी रस्ते में बात हुई है, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द हम एडी प्रोग्राम यानी कि एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम आपके इलाके के लिए इनके तावन से, अली खान जदून साहब और हाज कलंदर खान लोधी साहब के तावन से एडी डिग्री प्रोग्राम शुरू करेंगे कि आपके बच्चों को मेरे बच्चों को एबटाबाद ना आना पड़े, बल्कि उन्हें डोर स्टेट पे ही, क्योंकि थर्ड ईयर फोर्थ ईयर खत्म हो गया है, एमएससी खत्म हो गया है, तो अब ये बीएस पे कन्वर्ट हो गया, इंटरनेशनल लेवल के वो क्रेडिट आवर्स हैं, तो आपके बच्चों को हम इंशाल्लाह इधर एडी प्रोग्राम देंगे। और सबसे पहले जो टॉप प्रायोरिटी है वो आपके स्टाफ की है। दूसरी बात, मेरे क्लस्टर में जितने कॉलेजेस हैं, मैं इलाका तनावल के तमाम भाइयों को मुबारकबाद, दो चीजें मैंने देखी हैं जी। एक तो आप लोगों में बड़ी जबरदस्त यूनिटी मैंने देखी है, अपर तनावल लोअर तनावल और उनके लोगों की जो बातें सुनी हैं मुझे इंतहाई मुसर्रत हुई कि आप लोगों में बड़ी यूनिटी है, मैं इस पर आपको मुबारकबाद पेश करता हूं। और दूसरी मुबारकबाद ये देता हूं कि मेरे 14 कॉलेजों में किसी भी कॉलेज की इतनी खूबसूरत बिल्डिंग नहीं है। तो मैं अलहाज कलंदर खान लोधी साहब और अली खान जदून साहब और आपको मुबारकबाद पेश करता हूं कि इन्होंने ये तोहफा दिया है। अगर आप लोग मुझे इजाजत दें तो मैं एक बात जरूर कहूंगा कि ये इलम दोस्त इंसान है,
एक कलंदर खान लोधी है, ये खसलतों का भी कलंदर है, दिल का भी कलंदर है, इसकी कदर करें आप लोग। मैं पढ़ा लिखा बंदा हूं, मैं जानता हूं अप्स एंड डाउन पॉलिटिक्स, हर चीज पे मईशत पे मेरी नजर है, खुद मैं मईशतदान हूं और पॉलिटिक्स को भी बड़ी अच्छे तरीके से समझता हूं। ये आपके इलाके के लिए एक नगीना है, ये अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है इलाका तनावल के लिए, इसकी आप लोग कदर करें और इसे खोना नहीं है। मैं आपको एक बात बताऊं, जब तक मौका मिले ये आपके लिए दिन रात एक कर रहा है, जब भी यकीन माने बात करते हैं, टेलीफोन करते हैं हाजी साहब, तो किसी न किसी बंदे की फिलाह के लिए, उसके काम के लिए मुझे कह रहे होते, इस बंदे का यार काम इस तरह से कर दे। अभी रस्ते में भी मुझसे पूछ रहे थे कि जो अपॉइंटमेंट्स होंगी तो मुमताज साहब आप क्या करेंगे, चूंकि अपॉइंटमेंट्स हम नहीं करनी होती हैं, मैं उसका हेड हूंगा और मेरे साथ मेरा डिप्टी डायरेक्टर होगा, यहाँ पे हमारी जो प्रिंसिपल साहबा होंगी वो होंगी, लेकिन एक बात मैं आपको बताता चलूं कि ये तमाम अपॉइंटमेंट जो होंगी हम आपके इलाका तनावल से ही करेंगे, बाहर से इंशाल्लाह कोई बंदा नहीं आएगा, एक बात। और दूसरी बात, इसकी रिकमेंडेशन जो होगी वो इंशाल्लाह अलहाज कलंदर खान लोधी साहब के तावन से हम इनसे नाम पूछ के उनको रिकमेंड करेंगे, ताकि आपके इलाके के ही सारे लोग उसमें अपॉइंट हो, इधर के हो, हमारे बच्चे हो इधर के जो, और इनकी ये बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। मुझे पता है कि बड़ी मुश्किलात आती हैं, मैं पिछले दिनों बकोट गया तो आप यकीन माने वहां पे लोगों ने पथराव शुरू कर दिया, लोग जगह नहीं देना चाहते, वो कहते हैं बच्चियां हमारी एबटाबाद काले में जाके पढ़े लेकिन जगह अपनी नहीं देंगे। तो ये आप लोगों ने बड़ी फराख दिली की, जगह दी, और मुझे पता है कि इस पे पहरा जो है वो कलंदर खान लोधी साहब ने दिया है, जिसकी वजह से, और आपके जो अकाबरीन है उन्होंने, मुझे अंदाजा हुआ एक दो स्पीकर की तकरीरों से भी कि यहाँ पे मुश्किलात आती रही हैं, लेकिन तुंदिये बादे मुखालिफ से न घबरा ए उकाब, तुंदिये बादे मुखालिफ से न घबरा ए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। और कलंदर खान लोधी साहब का ये एहसान है इस सरजमीन पर, और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप लोग तनावल के लोग जो हैं वो भी एहसान का बदला जो है वो पूरे तरीके से देंगे इंशाल्लाह अगले इलेक्शन में। और अगला इलेक्शन मुझे कोई दूर नजर आ नहीं रहा, जब इलेक्शन आए तो आपने इस कलंदर खान लोधी का दस्ते बाजू बनना है, अली खान जदून का, और इनके भाई है मुश्ताक गनी साहब वो एबटाबाद में काम कर रहे हैं, ये आपके इलाके में काम कर रहे हैं। मैं सर आपको कंग्रेचुलेट करता हूँ, मुबारकबाद पेश करता हूँ, मीडिया वाले तमाम अहबाब, मेरे बहुत से स्टूडेंट इधर खड़े हुए हैं उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ, थैंक यू वेरी मच सर, अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह बहुत अच्छी बातें की हैं सर ने, तो बिला तखीर मैं दावत देता हूं अपने नहायती मोहतरम भाई को, दोस्त को, जनाब अली अदर साहब जूनियर कौंसल प्रिंट करगू खान से इनका तल्लक है, सियासी और समाजी शख्सियत हैं, और इंशाल्लाह पूरे तनावल में एक हैसियत रखते हैं जनाब। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब अलहाज कलंदर खान लोधी साहब, जनाब अली खान जदून साहब, चेयरमैन तहसील लोअर तनावल मलक जुनैद साहब, मेरे तहसील लोअर तनावल के तमाम वीसीस के चेयरमैन साहबान, उनके मेंबर साहबान, और मेरे इलाका तनावल के, लोअर तनावल के जितने भी बुजुर्ग दोस्त भाई, बाहर से आए हुए मेहमान हजरात, और मेरे मीडिया और पुलिस के एहलकार यहाँ पर हैं, SHO साहब, सबकी खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। बातें हो गई हैं और हों भी की, लेकिन हमारा ताल्लुक, हमारा रहन सहन, हमारा उठना बैठना और हमारा सब कुछ लोअर तनावल है, जिसे अलहाज कलंदर खान लोधी साहब ने अपनी अनथक मेहनत, कोशिशों और बहुत से मराल से गुजरकर एक तहसील का दर्जा दिया। आज उसी तहसील में हमारे अपने भाई हैं
हमारे तहसील लोअर तनावल के चेयरमैन मुंतखब हुए, वीसी चेयरमैन मुंतखब हुए हैं। अलाज कलंदर खान लोधी साहब की किन किन बातों का हम जिक्र करें? ठीक है कि उनका बहुत सा वक्त हमारे साथ गुजरा है, ये बात ठीक है, इसे हम जुटला नहीं सकते, लेकिन आपने ये भी चीज देखी होगी कि जिस तरह अलाज कलंदर खान लोधी साहब ने पहले वक्त गुजारा और मौजूदा जो दौर था 2018 से लेके अब तक चल रहा है, इसमें अल्लाह ताला ने हमें भी एक फैसला अच्छी सिमत में करने का मौका दिया और लोधी साहब के साथ अलाज कलंदर खान लोधी साहब के साथ हमारे नहायत शफीक मोहसन जनाब अली खान जदून साहब की शक्ल में एमएनए इसी इलाके से उनके साथ बन गए। तो ये बात समझने की होती है, मुझसे बहुत से समझदार पढ़े लिखे लोग यहां पर बैठे हैं कि हमसे कुताहियां हो जाती हैं जिन्हें हम बाद में दूसरों के सरों पर डालने की कोशिश करते हैं, दूसरों की तरफ उनको बढ़ा देते हैं कि ये इस तरह है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। जो कौमें, जो मुल्क, जो शहर, जो जिले, सूबे, अता के गांव की सतह तक वो एक फैसला दानिशमंदी से करते हैं, हमेशा वो कौमें, वो लोग हमेशा आगे निकल जाते हैं। ये इसलिए मैं कह रहा हूं कि आज तो ये डिग्री कॉलेज की बात हो रही है, इसके लिए क्या कुछ हुआ, मेरे बहुत से अहबाब यहां पर बैठे हैं, कितनी इसके लिए स्ट्रगल हुई, कितनी मीटिंग्स हुई, कितने प्लेटफॉर्म से गुजरकर यहां तक आज हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि इसमें खड़े हैं और आज अलाज कलंदर खान लोधी साहब और अली खान जदून साहब के हाथों तख्ती, यानी कि इसकी जो इफ्तिताह था वो उसकी जो तख्ती थी उसको आज उसके आगे से पर्दा हटाया गया। तो इस पर मैं अलाज कलंदर खान लोधी साहब, अली खान जदून साहब और मेरे जितने भी तनावल के लोग यहां पर मौजूद हैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूं। और ये नहीं, मैं जो कह रहा था कि आपने देखा होगा कि कितने इफ्तिताह हुए हैं, जितना भी मतलब हो सकता था इस दौर में काफी होती हैं, इलाके के लोग आगे जाते हैं, इलाके से लोग निकलते हैं, वो अपने कामों के लिए सभी लोग तो नहीं जाते, वो इनके पास जाते हैं, आगे एक मूवमेंट बनती है, बन के फिर उस चीज को मतलब लिया जाता है। तो अली खान जदून साहब ने जिस हद तक तनावल के लिए हो सकता था, आपने देखा है कि निचली सतह पर आपके कितने रोड्स हैं, कितने गांव हैं जो महरूम थे, कितने बिजली के जो काम है वो आप उससे महरूम थे, और ये दुख तो हमारे साथ शायद अली खान जदून साहब रह जाए कि ये जो हालिया, चूंकि शायद मेरे चंद अहबाब ऐसे हैं यहां पर बैठे हुए वो इस बात को समझते हैं और उनके इलम में हैं, लेकिन ये बात मैं आपके गोश गुजार कर दूं और मैं ये चाहूंगा कि अली खान जदून साहब जब आप स्टेज पर आए तो इसकी वजाहत जरूर कीजिएगा कि आज मुल्की सतह पर जो कुछ हो रहा है और जो कुछ आज से 8 महीने पहले हुआ है, मार्च और अप्रैल में हुआ है, ये न समझें, हमें इस तनावल को और बिलखसूस हमारी इन 4 यूनियन काउंसिल को मेरे इलम के मुताबिक और जो कुछ उस पर हमने जहन दुड़ाया, वक्त लगाया, इन्होंने वक्त दिया, वो काफी की 24 करोड़ रुपए का हमें नुकसान हुआ है। कितने करोड़ रुपए का? 24 करोड़ रुपए का हमें नुकसान हुआ है। हमें दुख है इस बात का, दुख इसलिए है कि अगर ये ऐसा ना होता, ये आके चंद थोड़े से बात के लिए इस मुल्क पर या ऐसा ना करते, काबज ना होते,
तो मेरे ख्याल में 24 करोड़ रुपए के आज आप इफ्तिताह कर रहे होते। मैं अली खान जदूल साहब ये रिक्वेस्ट करूंगा कि थोड़ी सी तफसील इसमें आपने हमारे भाइयों को देनी है। बाकी जी ये हमारा तनावल है, तहसील है, इंशाल्लाह थोड़ी वक्त में, बहुत कम मुद्दत है, दिलों की बात आप समझें, इंशाल्लाह तहसील कम्प्लेक्स का भी इंशाल्लाह इफ्तिताह हो जाएगा और इंशाल्लाह अल्लाह ताला मतलब है थोड़ा सा वक्त दे कि अलहाज कलंदर खान लोधी साहब और अली खान जदून साहब, ख्वाहिश हमारी यही है कि इंशाल्लाह वहां पर ये बातें, चूंकि वो बात जो बाद में होनी है मैं उससे कर दूं कि चूंकि उजलत है इस वक्त, एक निजाम है, आप उससे वाकिफ हैं, जो कुछ मुल्क में हो रहा है आप उससे बखबर हैं, दिन रात सुबह शाम एक नई चीज आ रही है, तो इसलिए ये इफ्तिताह, वरना आज लोधी साहब की निस्बत से इंशाल्लाह चीफ मिनिस्टर यहां पर इंशाल्लाह होता और वो इसका इफ्तिताह करता, लेकिन ये अब वक्त इजाजत नहीं दे रहा है किसी को कि वो आगे जाएं और ये इफ्तिताह रोके। तो इंशाल्लाह हमारी ये ख्वाहिश है कि इंशाल्लाह वक्त अगर मिल गया तो इंशाल्लाह जी ये तहसील कम्प्लेक्स जो 42 या 45 करोड़ रुपए की रकम है, इंशाल्लाह उसका इफ्तिताह शायद इंशाल्लाह चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के इंशाल्लाह यहां पर करेंगे। तो बाकी जी हमने, मैं चूंकि बहुत सी बातें हैं, मैं ये गुजारिश करूंगा कि आने वाले वक्त के लिए भी कुछ बातें हुई हैं, मेरे वीसी चेयरमैन यहां पर अब मौजूद हैं, उन्होंने मतलब है उनको हमने सिलेक्ट करके आगे भेजा है, हमारे मेंबर्स हैं उन्हें भी हमने एक इज्जत दी है, सिलेक्ट करके आगे भेजा है, तो मैं ये ख्वाहिश रखता हूं इस स्टेज से उन्हें ये कहूंगा कि आप आपस में बैठे, आप इस इलाके के लिए मतलब है जुड़े, जुड़ के कोई कमी पेशी है, कोई ऐसी बात है तो इंशाल्लाह हम मौजूद हैं, जो कुछ हमसे हो सकता है इंशाल्लाह हम जो जिस कदर भी इस इलाके के लिए इंशाल्लाह हमसे जो कुछ हो सका हम आपके साथ मिलकर इंशाल्लाह कदम बढ़ाएंगे। तो आप जुड़ें, जुड़ के इस इलाके के लिए सोचें, इसकी कामों के लिए सोचें और आपस में इत्तेफाक पैदा करें, चूंकि आपका इत्तेफाक ही एक ऐसी चीज है कि जो इस इलाके को, आपके इस शहर को, आपके इस तनावल को या तहसील तनावल को इंशाल्लाह परवान चढ़ाकर चार चांद लगाएगा। तो मैं मशहूर हूं जी, बहुत सी बातें हैं, दिल चाहता है कि करूं, क्योंकि नीचे इस्ताल का भी इस्ता है, तो आजी साहब ने तो अमाए इतने मंसूबे दिए हैं लोधी साहब ने और अली खान जदून साहब ने कि देखे, मैंने एक दिन पिंडकर गुखान में आपके सामने मतलब 42 इफ्तिताह हमने किए, तो किसने करवाए हैं? वो अली खान जदून साहब और अलहाज कलंदर खान लोधी साहब ने किए ना, और यहां पर अगर हम देखें शरवान में तो उन इफ्तिताह की तरफ अगर हम जाएं तो कितने काम हैं जो हो चुके हैं, उनके इफ्तिताह अभी तक नहीं हुए, क्या ऐसा है कि नहीं है? मौजूद है ऑन द स्पॉट, वो उनके मतलब है उस पर कुछ लगा हुआ है, वो काम किए हुए हैं, मतलब है उसके लिए काफिशें मतलब है और आगे भी जी हमने मिलजुल कर मतलब है इस, ये हमारा एक बहुत बड़ा दरीना मुतालबा था के डिग्रीज कॉलेज हमारी बच्चियों का, क्योंकि हमारी बच्चियां हैं मतलब है ये बच्चियां यहां पर पढ़ेंगी तहसील तनावल में इस कॉलेज में, तो ठीक है थोड़ी सी बात हुई है, आवा आवा कुछ नहीं होती, ये जज्बा पैदा करना पड़ता है कि आवा को तब्दील करो और जो मतलब है आपसे जुदा हो रहे हैं उसको मिलाओ, जब आप मिला लेंगे तो क्या होगी, आवा वहीं पर रुक जाएगी, आवा को रोकना पड़ता है, आवा रोकने के लिए हम में जज्बा होना चाहिए। तो अलहाज कलंदर खान लोधी साहब, ये मैं आपके गोश गुजार कर दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह ये कॉलेज मुकम्मल हो गया है और मेरे प्रोफेसर साहब ने कुछ बातें की हैं, तो मैं ये गुजारिश करूंगा जी कि जितना जल्दी हमारे, चूंकि ये उस वक्त हमें सुकून होगा कि जिस वक्त ये क्लासेस हमारी बच्चियां यहां पर आकर अपना बैग रखेंगी तो उस वक्त हमें सुकून होगा, तो जितना जल्दी ये चीजें, ये स्टाफ और बाकी मामला जो मुकम्मल करने जी मुकम्मल मतलब है इनको जितना जल्दी मुकम्मल हो सकता है मुकम्मल करें, और इसके साथ साथ यही एक मेगा प्रोजेक्ट है 21 करोड़ रुपए का, टेक्निकल इंस्टीट्यूट है, वोकेशनल कॉलेज है, वोकेशनल सेंटर है, वहां पर बिल्डिंग का काम
शुरू है, तो मैं ये जी गुजारिश करूंगा कि वो काम जल्द से जल्द वो मेगा प्रोजेक्ट भी जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। और तीसरा अलाज लोधी साहब, हमारा जो आपने रोड्स दिया है डाला है, हम आपके मशहूर हैं, तो ये रोड्स चूंकि नीचे के हिस्से पर काम तो शुरू हो गया है भीड़ तक, तो हमारा जो पीछे का जो एस आई जी रोड्स का उस पर भी जो कुछ बेहतर समझते हैं, चूंकि वहां से हमारा आना जाना वहीं पर है, तो उसे भी जितना जल्दी हो सकता है जी उसकी तरफ भी मतलब है कुछ कदम आप बढ़ाएं। तो इंशाल्लाह जी हमने मिलजुल कर ख्वा मशरक की तरफ जाएं या मगरब की तरफ, मेरा आपसे एक ही सवाल है, मेरी एक ही ख्वाहिश है कि मुट्ठी बंद करके जाएं। इंशाल्लाह आपकी मुट्ठी अगर बंद होगी तो इससे इंशाल्लाह आपकी उंगलियों को कोई भी जुदा नहीं कर सकेगा, और इंशाल्लाह आपकी हमेशा इज्जत इंशाल्लाह रहेगी। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला ऐसे मौके ऐसे मंसूबे हमारे मतलब है जितने भी हमारे एमएनए हैं एमपीएज हैं या हमारे अभी आपके ये इक्तदार में हमारे जो चेयरमैन या जितने भी हैं जी, ये जुड़कर इससे बेहतर से बेहतर मंसूबे इंशाल्लाह हमारे लिए लाएं। इंशाल्लाह हम आपके साथ शाना बशाना खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम, बड़ी मेहरबानी।